बॉक्स में देखते हैं क्या है। वाह, इसमें कितने सारे खिलौने हैं। वाह, ये देखो, ये ट्रेन का इंजन है। इसमें तो लाइट लगी है, तो इसे चला कर देखते हैं। ये देखो, दो दो ट्रेन के डिब्बे। ओह, इसमें तो लोग बैठे हैं। चलो ट्रेन के डिब्बे को जोड़ देते हैं। वाह, ट्रेन का डिब्बा तो जुड़ गया। चलो इंजन को डिब्बे से जोड़ते हैं। वाह, इंजन तो जुड़ गया। चलो ट्रेन को ले चलते हैं। वाह, कितने अच्छे से आ रही है गाड़ी। ये देखो, एक और ट्रेन का डिब्बा। इसमें तो आगे लाइट लगी है। ओह, इसके ऊपर भी लाइट लगी है। ओह, इसमें तो दो दो आंखें लगी हैं। चलो इसे चला के देखते हैं। ओह, ये देखो कितनी तेज से चल रहा है। वाह, ये तो बहुत तेजी से आ रहा है।